आखिर क्या है बॉम्ब साइक्लोन जो पूर्वी अमेरिका के ज्यादातर इलाकों में कहर ढा रहा है। बता दें कि इस भीषण बर्फीले तूफान ने अब तक कई लोगों की जान ले ली है और इस तूफान ने न्यूयॉर्क प्रांत के बफेलो शहर को करीब असहाय बना दिया है। दरअसल बर्फीला तूफान एक प्रकार का सर्दियों का तूफान है जिसकी विशेषता ठंड की बारिश है, लेकिन ये अन्य मौसमों के दौरान भी हो सकती है। ये तूफान पानी की जगह बर्फ या ओलों की बारिश करता है और ये आमतौर पर तब होता है जब मौसम का तापमान पहले से ही काफी कम हो। ऐसे तूफान में बर्फ की बारिश काफी तेजी से होती है और साथ ही कंपा देने वाली हवाएं भी साथ में चलती है। इस तरह के अधिकांश तूफान समुद्र के ऊपर होते हैं, लेकिन वो जमीन पर बम की तरह बरस सकते हैं और तबाही ला सकते हैं।